आज आपको जो ये वीडियो दिखाई जा रही है ये शुभम डेयरी फार्म चितलांग की है। देखिए बहुत ही प्यारा डेयरी फार्म है, मॉडर्न डेयरी फार्म कह सकते हैं इसको। देखिए कितना प्यारा डेयरी फार्म। आज आपको मिलाते हैं इसके ओनर से। वीडियो शुरू करें उससे पहले जो भी दर्शक हमारे YouTube को देश विदेश से जो भी दर्शक देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो ये जो आपको पशु दिख रहे हैं, ये जो ड्राई पशु हैं, और देखो ये फॉगिंग सिस्टम भी इसमें लगा रखा है। देखिए बहुत ही प्यारा, चारों तरफ हरियाली, हरियाली के बीच में फार्म मौजूद है। ये इनका ऑफिस है। कोई भी जो बाहर से विजिटर आते हैं या बायर्स आते हैं उनके रुकने के लिए विशेष सुविधा है। देखिए बहुत ही बड़ा फार्म है। आइए देखते हैं इनके जो पशु हैं वो, और बातें करते हैं जो इनके ओनर हैं कुलदीप सिंह। ये एक देसी गोधन भी इनके पास है, अपने कुट्टे पे देसी गोधन भी रखते हैं। ये जो बायर्स हैं आए हुए हैं बाहर से भैंस लेने के लिए। देखिए तो आइए मिलते हैं शुभम डेयरी फार्म के ओनर से। तो भाई क्या नाम है भाई साहब? भाई अपना कुलदीप नाम है। कुलदीप भाई साहब, हाँ जी। आज आप कितने पशु वीडियो में कवर करवा रहे हो? पशु तो अपने पास काफी है भाई साहब, लेकिन आज एक ये जो दूध होती है यही कवर करवाएंगे। अच्छा अच्छा, हाँ जी। कितने दिन की ब्याई होली है? ये तकरीबन भाई साहब 1 महीना 5-6 दिन की ब्याई है। अच्छा, कितना दूध है इसके नीचे? हाँ फिलहाल इसके नीचे भाई साहब 22 लीटर दूध तैयारी का है। 22 लीटर? हाँ जी। अच्छा अच्छा, चलो बेचने के इच्छुक हो इसको? अगर कोई बायर्स नहीं, बेचने के बाद तो ऑन ग्राउंड ही बात होगी। अच्छा अच्छा, इधर ही बायर्स? हाँ बिल्कुल, बिल्कुल। अगर कोई बाहर से बायर्स आता है दूर से तो उसके रुकने की सुविधा है आपके पास? हाँ रुको, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा अच्छा, और दूध कितने टाइम भी देखो, कोई प्रॉब्लम आपको? कोई प्रॉब्लम नहीं, सुबह शाम जितनी भी टाइम देखे, चाहे 6 बार देखो। बिल्कुल बिल्कुल 6 बार भी दिखाने के लिए तैयार है जी। ये बिल्कुल दूध देख के लो। देखिए भैंस खोल कर चलाओ एक बार, इसने खोलिए संजू। तो देखें भैंस का पीठ और पुट्ठा बहुत ही चौड़े पुट्ठे की भैंस। अडर की क्वालिटी बहुत ही शानदार। तो सीधे चलो। देखिए भैंस बिल्कुल जेड ब्लैक पूछ, बस आराम से। हाँ देखिए अडर क्वालिटी बहुत ही शानदार अडर क्वालिटी। देखें, और पूछ में मात्र ही कोई थोड़े है बाल, एक अंगल भी बाल सफ़ेद नहीं है। लिया भाई, लिया वापस, लिया लिया वापस, लिया उधर से मोड़ ले भाई, वापस कर ले। तो कुलदीप भाई, और जो ये पशु हैं, हाँ भाई, आ जाओ। कितने दूध के पशु हैं आपके पास? ये फिलहाल दूध से ब्याज की है, इसके जैसे दूधवन? हाँ। अच्छा अच्छा, ने दिया था इसने 14 लीटर, अब की बार 16 लीटर तैयार है इसकी। अच्छा 16 लीटर अभी तैयार है इसका? 16 लीटर तैयार है। कितने दिन की ब्याई होली जी? ये तकरीबन 1 महीने की होगी भाई। अच्छा अच्छा, हाँ भाई। देखिए इस भैंस का अडर बहुत ही स्ट्रॉन्ग अडर की, बिल्कुल साफ अडर, कोई किसी प्रकार का थनों में या लेवटी में किसी प्रकार का
छोटे बड़े नहीं, गैप भी शानदार देखिए बिल्कुल। और पूछ में वही मात्र 2-4 धोले बाल। तो भाई पूरे भैंसों की डेयरी आपके पास है? बिल्कुल भाई, पूरी कंप्लीट भैंसों की डेयरी है। भैंसों की डेयरी है भाई साहब के पास, और सिलेक्टेड पशु ही रखते हैं, कोई घटिया पशु इनके पास नहीं है। प्योर मुर्रा ब्रिड है इनके पास। 20 से 22 लीटर की दूध की भैंस इनके पास अवेलेबल हैं बायर्स के लिए। तो कुलदीप भाई साहब, कोई कांटेक्ट नंबर आपका? मेरा कांटेक्ट नंबर है 98123 124 82801। दोबारा बताओ। 98124 82801। अच्छा, और ये कहाँ पर स्थित है आपका जो फार्म? ये शुभम डेयरी फार्म के नाम से चीतलांग गांव है, महेंद्रगढ़ के पास। गांव चितड़ांग, जिला महेंद्रगढ़। जिला महेंद्रगढ़। अच्छा, महेंद्रगढ़ से कितने किलोमीटर है? महेंद्रगढ़ से ओनली 4.5-5 किलोमीटर पड़ता है, भवानिया रोड पे। हाँ। अच्छा, तो जो भी बायर्स हैं, जो भी खरीदने के इच्छुक है पशु, वे इनसे जो इन्होंने बताए उन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही शानदार भैंस हैं, किसी प्रकार का कोई धोखाधड़ी वाला इधर सिस्टम नहीं है। कोई भी बायर्स 4 से 5 टाइम 6 टाइम दूध निकाल के देख सकता है। और जो बाहर से बाहर आएगा उसके रुकने की, खाने की सारी सुविधा, रहने सहने की इधर ही हैं इनके पास। बहुत बड़ा डेयरी फार्म है। और कोई भी किसी भाई का सवाल हो तो भाई से कांटेक्ट करना। इनके नंबर स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं या डिस्क्रिप्शन में भी इनके नंबर देख सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ठीक है भाइयों, धन्यवाद। राम राम, जय भारत।